दोस्तों इस मिनी एम्पलीफायर को आप भी घर पर बना सकते हैं मात्र 10 रुपये में। तो चलिए जानते हैं आज के वीडियो में इस मिनी एम्पलीफायर को कैसे बनाया जाता है। वीडियो पूरा देखें, ध्यान से देखें। चलिए नमस्कार दोस्तों, शिवा रिपेयरिंग में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम 3 कंपोनेंट की मदद से एक मिनी एम्पलीफायर बनाना सीखेंगे। चलिए जानते हैं हमारे ये 3 कंपोनेंट कौन कौन से हैं। दोस्तों ये जो हमारा ट्रांजिस्टर है BC547 है। इसके बाद ये बनके का रेजिस्टेंस है, आप इसका कलर देख सकते हैं, भूरा, काला, लाल। ये जो हमारा कैपेसिटर है 470 MFD 25 वोल्ट का। तो चलिए मिनी एम्पलीफायर बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए जानते हैं इस ट्रांजिस्टर की पिन डिटेल। जो आपकी फर्स्ट लेग रहेगी तो ये कलेक्टर, बेस, एमीटर। चलिए कनेक्शन करते हैं। ये जो हमारा बनके का रेजिस्टेंस है तो इस ट्रांजिस्टर के बेस और कलेक्टर पर जोड़ देना है। तो चलिए यहाँ पर हम जोड़ देते हैं। ये जो आपका रेजिस्टेंस रहेगा किसी भी साइड से लगा सकते हैं, इसमें कोई माइनस प्लस नहीं रहता है। चलिए कलेक्टर का जोड़ते हैं। तो मैंने बेस और कलेक्टर पर रेजिस्टेंस बनके का जोड़ दिया है। चलिए इस कैपेसिटर को लगाते हैं। जो कैपेसिटर का प्लस है तो हम ये बेस पर जोड़ देंगे। तो चलिए जोड़ते हैं। तो यहाँ पर हम जोड़ देंगे कैपेसिटर का प्लस और बेस पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सभी कंपोनेंट मैंने तीनों लगा दिए हैं। अब इसमें कौन सा इनपुट रहेगा, कौन सा आउटपुट रहेगा, चलिए जानते हैं। चलिए ऑक्स केबल के कनेक्शन करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें 4 वायर हैं। ये मोनो रहेगा तो हम इसके 2 वायर यूज करेंगे, 2 छोड़ देंगे। तो ये कहाँ पर लगाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑक्स केबल का आप माइनस इस एमीटर पर लीजिए और प्लस रहेगा आपका ये कैपेसिटर पर। तो चलिए जोड़ते हैं। यहाँ पर हम जोड़ देंगे एमीटर पर माइनस। चलिए मैंने ऑक्स केबल के कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम बैटरी के कनेक्शन करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा प्लस है जो, तो हम स्पीकर का एक वायर और बैटरी का प्लस, जैसे कि ये हमारे पास 4 इंची का स्पीकर है तो दोनों को हम यहाँ पर जोड़ देंगे। इस तरह आपको जोड़ देना है। इसके बाद जो बैटरी का माइनस है तो हम ये माइनस को ट्रांजिस्टर के एमीटर पर जोड़ देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम जोड़ते हैं। यहाँ पर एमीटर पर आपको जोड़ देना है। चलिए स्पीकर का माइनस जोड़ते हैं। तो ये कहाँ पर लगाएंगे, जो हमारे ट्रांजिस्टर का ये कलेक्टर है यहाँ पर हम जोड़ देंगे। दोस्तों हमारे जो मिनी एम्पलीफायर के कनेक्शन सभी हो चुके हैं। चलिए आपको हम दोबारा समझाते हैं। जो हमारा स्पीकर का प्लस है, जैसे कि ये प्लस है तो बैटरी के प्लस से डायरेक्ट रहेगा। जो बैटरी का माइनस है तो ये ट्रांजिस्टर के एमीटर पर लगा हुआ है। उसी पर आप ऑक्स केबल का माइनस भी लगा सकते हैं और ऑक्स का ये प्लस भी यहाँ पर कैपेसिटर पर दिया हुआ है। तो इस प्रकार कनेक्शन करना है। चलिए इसमें हम सॉन्ग्स चलाकर देखते हैं। चलिए सॉन्ग्स चालू करते हैं। तो आप देख सकते हैं मिनी एम्पलीफायर की ऑडियो एकदम बेस्ट रहेगी, क्लीन साउंड रहेगा। दोस्तों आप भी एक मिनी एम्पलीफायर बना सकते हैं मात्र 10 रुपये में, यानी कि कम बजट में आप घर पर इसको बना सकते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। थैंक यू।